कल्लू मैं जल्दी जल्दी ईंटें लगाता हूँ, तू मुझे मसाले की बाल्टी उठाकर दे दे। क्या कल्लू तुमने तो मेरे चोट ही मार दी, अब मुझे बहुत तेज से दर्द हो रहा है। कोई बात नहीं, तो दूध पी ले, दूध तो पीने में बहुत ही टेस्टी है। एक है तुमने पूरी दीवार गिरा दी कल्लू, तुझसे एक काम भी ढंग से नहीं होता है। क्या कल्लू तेरी वजह से हमारी सारी मेहनत पर पानी फिर गया, अब हम क्या करेंगे। अब कल्लू चल घर चलते हैं। कल्लू मुझे मुंह धोने के लिए थोड़ा पानी दे दे। एक है कल्लू मैंने तो तुझसे मुंह धोने के लिए पानी मांगा था, तुमने तो मेरा मुंह ही काला कर दिया।